नमस्कार। आज का वीडियो हम लेकर आए हैं वर्तमान परिस्थितियों पर। अभी मौसम बदल रहा है, सर्दियाँ आ रही हैं और ऐसे में क्या होता है, जब हम अपने घरों में होते हैं और किसी कार्य के लिए, किसी आवश्यक कार्य के लिए जब हमें घर से बाहर जाना होता है तो घर का वातावरण कुछ गर्म होता है और बाहर एकदम ठंडा। तो एकदम से वायु परिवर्तन के कारण हमें सर्दी लगती है, कॉमन कोल्ड होता है, छींकें आने लगती है, जुकाम हो जाता है, फिर उसके बाद खांसी होने लगती है। तो इसके लिए हमें दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं और यहाँ हमारा उद्देश्य है एक्यूप्रेशर चिकित्सा पद्धति के द्वारा उपचार करें और आपको ऐसे आसान उपचार बताएं जिनको आप अपने घर पर रहते हुए ही आसानी से ऐसी ऐसी समस्याओं से आप निजात पा सकें। तो यहाँ पर आज हम कॉमन कोल्ड के लिए बहुत आसान उपचार बताने जा रहे हैं और इस ट्रीटमेंट को हम कलर थेरेपी के माध्यम से करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर ऐसे लोग जिनको कॉमन कोल्ड हुआ हो, खांसी, जुकाम, छींकें आ रही हों, उनके लिए हम स्केच कलर, ब्लैक कलर से ट्रीटमेंट करने जा रहे हैं। और यहाँ पर हम अंगूठे में जो नाखून का कॉर्नर है, इस कॉर्नर पर जो लोकेशन हम यहाँ दिखा रहे हैं आपको चित्र के माध्यम से, इस लोकेशन पर, इस पॉइंट पर हम ब्लैक कलर अप्लाई करेंगे। और दूसरा पॉइंट ये होगा यहाँ पर, इस लोकेशन पर, इस तरह से। ज़्यादा आराम पाने के लिए हम इसको दोनों हाथों में अप्लाई कर सकते हैं। यह उपचार करना बड़ा आसान है दोनों हाथों में। और इसमें यहाँ हम आपको बताना चाहेंगे, एक बिंदु इसमें ये LU11 है और दूसरा लिम्फ वेसल मेरिडियन। LU11 लंग्स मेरिडियन का लास्ट पॉइंट LU11 और दूसरा पॉइंट लिम्फ वेसल मेरिडियन का LY11 इसका नाम है। और दोनों बिंदुओं पर ब्लैक कलर ही अप्लाई करेंगे। यह ट्रीटमेंट किसी भी उम्र में किया जा सकता है, अर्थात आप छोटे बच्चों को भी यह उपचार दे सकते हैं। और यह उपचार जो रंगों का उपचार है, इसे कभी भी दिन या रात में कर सकते हैं, लेकिन दिन में यह ज़्यादा प्रभावी रहते हैं। यहाँ जो हमने उपचार आपको बताया है, इसे हमने बहुत बार बहुत से लोगों को करके देखा है, पूरी तरह से प्रभावी है। आप लोग स्वयं करके देखें और अपने दूसरे परिचितों को भी इससे अवगत कराएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।